इस हथिनी का बच्चा मर चुका है, लेकिन फिर भी ये अपने बच्चे को सूंड से बार बार उठा रही है। माँ और बेटे का ये दिल दहला देने वाला वीडियो एक आईएफएस अधिकारी ने शेयर किया है, जिसमें ये बच्चा किसी कारणवश मर जाता है, लेकिन ये हथिनी अपनी सूंड से उसे बार बार उठाने की कोशिश करती है और बार बार ये बच्चा उसकी सूंड से छूट जाता है। माँ इंसान की हो या जानवर की, माँ अपने बच्चों को कभी नहीं छोड़ती।